Hello guys, this is Burhanuddin. We are here for by hearting the entries, basically for bill of exchange. You know about the logics, we have discussed in the lecture last time also, guys, and you all, right? You know about the chapter, but this video is basically for by hearting the entries for the bill of exchange. Can we start with that? Sure. Bill of exchange, right? One person sells the goods to other person. This is the seller, this is the buyer. He draws a bill on him. He क्या करता है इसके ऊपर bill draw कर लेता है. So this seller becomes a drawer. He's drawing the bill now. And he has to collect the amount from the buyer. Buyer से इसको पैसा लेना है. This fellow person becomes a drawee. So basically we are like passing the entries in the books of drawer and in the books of drawee. I have written on all the entries in front of you. Correct? The flow of the chapter, the flow of the entry that is there in your syllabus, right? The very first thing, drawer, he sells the goods. Goods are sold. The sales account comes in the picture, and he's the receiver, na? He's the receiver of goods. Debit the receiver. So entry would be drawer account debit to sales account. Correct? Okay. Now this fellow person draws the bill on it. He's a drawer. He draws the bill, he gets it signed from the buyer. So what is happening, you know, he is drawing the bill, he is getting it signed from the drawee. He is getting it signed. So bill comes to him, na? It's an asset for him, debit balance. Bills, debit, acha, but he has to receive the amount from him, na? That becomes bill receivable for him. So bill receivable, acha, who is signing it and giving it to him? The buyer. So he's the giver of the bill, credit the giver. So the entry would be bill receivable account debit to drawee account. The very first entry, say you are drawee account debit to bill receivable account. Acha, who's the drawee here? The seller itself. So in the whole chapter now, in the whole entries, I'm using the word drawee, not the buyer. Are you getting it? The very first entry that I did with you is what? Goods sold. Entry, drawee account debit to sales account. Income na apna. Bill is been drawn, asset, debit, तो bill receivable account, debit to drawee account. Two entries, याद हो गया? आगे बढ़ते हैं. There are four possibilities. Four, ठीक है? The very first one is retained. In that I have written no entry. Means what? I had to collect the amount from him. Say example, he told me I'll give you after 2 months. मैंने bill बना लिया उसका. और for 2 months ना, I kept the bill with me only. मैं घर पे गया अपने लॉकर में लॉक करके रख दिया उसको कि टू मंथ्स के बाद मेरे को उससे पेमेंट लेने जाना है. 2 महीने तक ना मैं सुबह सुबह उठ के ना वो बिल को देखता था. हाँ मुझे पैसा लेना है. खुशी मिलती थी. आंसू भी निकलते थे बिल्कुल खुशी के कारण. बेटा भी बंद बेटा कि हम लोग बिल अपने पास ही रखा है ना. कुछ किया ही नहीं उसका तो एंट्री नहीं आएगी. तो नो एंट्री. रिटेन्ड विद अस इसको हम लोग बोलते हैं. रिटेन्ड द बिल इज बीन रिटेन्ड विद अस. तो नो एंट्री. एवरी डे आई शुड लुक एट हिम. खुशी के मारे आंसू नहीं करते थे बोला मैंने आप लोग को. अच्छा खुशी के तो आंसू होते हैं ना. खुशी की एंट्री थोड़ी होती है. तो यहाँ पे एंट्री पास करने का नहीं. रिटेन का एंट्री आएगा नहीं. कैन यू प्रोसीड. नेक्स्ट इज डिस्काउंटिंग ऑफ द बिल. डिस्काउंटिंग ऑफ द बिल क्या हुआ मालूम है. मेरे पास बिल था. मेरे को पेमेंट 2 मंथ्स के बाद में मिलने वाला है. मैं बैंक के पास में गया. बैंक को बोला भाई मेरे को पैसा चाहिए. बैंक ने मेरे से बिल खरीद लिया. 100 रुपीज का बिल था. बैंक ने मेरे पास से 90 में परचेज किया. 2 महीने तक उसको पैसा अटका पड़ा ना उसका यार. तो यहाँ पे क्या होगा मालूम है. मैं बैंक के पास गया बोला कि भाई बिल ले लो पैसा ले लो. तो बिल गया क्रेडिट. पैसा आया डेबिट. सर देखो डेबिट एंड क्रेडिट का टोटल सेम होना चाहिए. तो आपके पास में बिल गया 100 रुपीज का. आपके पास में कैश आया 90 रुपीज का. आपको 10 रुपीज का क्या हुआ नुकसान. डिस्काउंट देना पड़ा. बिल को डिस्काउंट पीछा तो डिस्काउंट अकाउंट डेबिट. तो एंट्री क्या आएगा मालूम है. कैश अकाउंट डेबिट. डिस्काउंट अकाउंट डेबिट टू बिल रिसीवेबल अकाउंट. पक्का. नेक्स्ट एंडोर्सिंग. उसका मतलब क्या होता है. आई स्टे इन मुंबई. बेसिकली आई लोकेटेड इन मुंबई. मैंने गुड्स परचेज किया समझो बैंगलोर से. एक जल से मैंने परचेज किया तो मुझे उसको पेमेंट देना पड़ेगा. और मैंने गुड्स सेल भी किया था ना वो बंदे को ये ड्रॉबी को वो बैंगलोर में ही था.
तो मैं कहा बैंगलोर से पैसा कलेक्ट करने जाऊंगा, बैंगलोर को पैसा देने जाऊंगा। मैं कहा तुम्हारा ए भाई इसके पास से ले लो ना। तो व्हाट आई डू यू नो द बिल व्हिच आई एम हैविंग आई एम गिविंग टू द माइंड सेलर जिससे मैंने परचेस किया था उसको मैंने दे दिया, बोला आप उसे कलेक्ट कर लो। तो दैट फेलो दैट फेलो पर्सन बिकम्स अ एंडोर्सी। हम लोग क्या बोलेंगे एंडोर्सी, वी डिस्कस दिस लेटर अर्लियर। तो एंडोर्सी बनता है वो। इन सिंपल लैंग्वेज आप लोग के वो बच्चा है ना अपना वो बवालिए सर, कल उसने एक चीज बोला सर चिपका दिया, मैंने चिपका ही रहे ना वो एक तरह से आप यूज नहीं करेंगे ये वर्ड, उसने बोला था तब वो बता दिया मैंने। तो बिल चिपका रहे हम लोग है ना यहाँ पे, तो बिल मेरे पास से जा रहा है, बिल गोज ऑन क्रेडिट एंड किसको चिपकाया एंडोर्सी, तो एंडोर्सी अपॉन डेबिट, सिंपल। नेक्स्ट मेरे पास बहुत सारे बिल है तो मैं बोला कि भाई मेरे को टाइम नहीं है पैसा कलेक्ट करने जाने के लिए। तो व्हाट आई डू यू नो आई गिव द बिल टू द बैंक एंड बोला आप मेरे बिहाफ पे कलेक्ट करके लाओ। सर आप सेल कर रहे हो ना, मैं बिल का सेल कर रहा हूँ, मैं उसको बोल रहा हूँ मेरा काम कर गया। तो आई गिव हिम द बिल कि जब आप मेरा पैसा लेके आना, और बैंक मेरे को एक नोटिस देता है, मतलब एक्नॉलेजमेंट देता है कि हाँ आप रखो अपने पास में, आपने मुझे बिल दिया है करके। तो मैं बैंक से एक पेपर लूंगा, बैंक को एक पेपर दे दूंगा, वो बंदा जाके मेरा पैसा कलेक्ट करके ले आएगा। तो मैं उसको बिल दे रहा हूँ ना, मेरा बिल रिसीवर अपन बिल रिसीवर क्रेडिट एंड बैंक भी साइन करके दे रहा है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे। मैं उसको बोला बिल साइन फॉर कलेक्शन। फोर पॉसिबिलिटीज, सब बहुत सिंपल है, याद कैसे रखेंगे हम लोग। देयर आर फोर पॉसिबिलिटीज, रिटेन्ड डिस्काउंट एंडोर्स बिल साइन फॉर कलेक्शन, रिटेन्ड डिस्काउंट एंडोर्स बिल साइन फॉर कलेक्शन, रिटेन्ड एंड डिस्काउंट एंडोर्स बिल साइन फॉर कलेक्शन। फोर कॉमन, फोर एंट्रीज में एक चीज कॉमन है, दैट इज बिल रिसीवेबल, बिल रिसीवेबल, बिल रिसीवेबल। ईच एंड एवरी टाइम ईच एंड एवरी एंट्री बिल रिसीवेबल इज बीइंग क्रेडिटेड। देखो ना क्रेडिट क्रेडिट क्रेडिट, डिस्काउंट रहा ना कैश अपॉन डेबिट, डिस्काउंट अपॉन डेबिट, एंडोर्सी रहा ना एंडोर्सी अपॉन डेबिट, बिल सेंट फॉर कलेक्शन रहा ना बिल सेंट फॉर कलेक्शन अपॉन डेबिट। बेसिकली हियर इन द होल चैप्टर इन दिस होल फोर पॉसिबल एंट्रीज, फर्स्ट में नो एंट्री, सेकंड में डिस्काउंट। सोचो डिस्काउंट में एक चीज कॉमन है, दैट इज बिल इज गोइंग ऑन बिल रिसीवेबल, कैश अपॉन डेबिट डिस्काउंट अपॉन डेबिट टू बिल रिसीवेबल अकाउंट, सही है। एंडोर्समेंट एंडोर्समेंट डेबिट टू बिल रिसीवेबल अकाउंट, बिल सेंट फॉर कलेक्शन में बिल सेंट फॉर कलेक्शन अकाउंट डेबिट टू बिल रिसीवेबल अकाउंट, टू गुड। आप ही कहेंगे पक्का। अच्छा अभी इसका तो हम लोगों ने पूरा कर लिया ना, नाउ कम टू दिस वन। गुड सेल हुआ था, इसने परचेज किया था, तो इसके लिए सेल्स, इसके लिए परचेज, इसके लिए एंट्री क्या था, ड्रॉ भी अपॉन डेबिट टू, वंडरफुल। तो यहाँ पे एंट्री क्या आएगा, परचेज अपॉन डेबिट टू ड्रॉ भी नहीं सर ड्रॉवर ना, अच्छा ड्रॉवर ही बोला तुम, ओके ठीक है ड्रॉवर। तो परचेज अपॉन डेबिट ड्रॉवर अकाउंट, इसका उल्टा एंट्री पास कर दिया। अच्छा यहाँ पे देखो बिल रिसीवल अपॉन डेबिट ड्रॉ भी अकाउंट ना, यहाँ पे बिल एक्सेप्ट किया है उसने, वो बिल एक्सेप्ट कर हमें साइन कर देता हूँ। देखो तो यहाँ पे क्या हो रहा है मालूम है आप लोग को, ये ड्रॉ भी क्रेडिट हुआ ना, ड्रॉवर डेबिट होगा, यहाँ पे बिल्स रिसीवेबल आ रहा है ना, यहाँ पे बिल्स पेबल आएगा, द ऑपोजिट एंट्रीज यार। मैं बेच रहा हूँ वो खरीद रहा है, आई एम द सेलर ही इज द बायर, आई एम डेबिटिंग ही इज क्रेडिटिंग। आप ही कहेंगे बायर सेलर ड्रॉवी ड्रॉवर, इसने बिल साइन करके दे दिया, मतलब इसके पास तो बिल ही नहीं है ना, बिल है ही कहाँ उसके पास में। अच्छा एक कल भी मैंने पूछा था एक बार फिर से बच्ची को पूछते हैं कि आपके पास आईफोन है क्या, दिखाओ नहीं है, अरे दिखा ना, पर है ही नहीं, अरे कैसे दिखाएगी सर मेरे पास, मैं तो लाई नहीं हूँ, मैं मेरे को खरीद दिया ही नहीं पापा ने, इसने अपने पापा से आईफोन मांगा, बोले मेरे को आईफोन दो, इसके पापा ने दिया है उसको, बहुत जोर जोर से दिया है बेटा, बोले पढ़ती है ने दिया उसका आईफोन मिला नहीं, मतलब बोलेगा मतलब मैंने कहा था बच्चे लोग यहाँ पे कि ही दिस फेलो पर्सन He is not having the bill. अगर बिल इसके पास में है नहीं तो उसका क्या रिटेन क्या करेगी, डिस्काउंट क्या करेगी, कुछ ही नहीं कर सकती। तो यहाँ पे इन ऑल द केसेस इट विल बी नो एंट्री, ही विल नॉट पास एनी एंट्री, हु इज अ सेलर दैट इज अ ड्रॉबैक, बायर सॉरी दैट इज अ ड्रॉबैक, बिल ही नहीं है तो क्या करेगी उसके साथ में, कुछ भी नहीं, पक्का है श्योर है। आप चाहिए तो यहाँ पे आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं एक बार उसको पॉज करो, पूरा एंट्रीज लिख लो, फिर से एक बार दोहरा लो, अगर नहीं समझ में आया तो आई प्रोसीड नाउ, आई प्रोसीड है ना। नाउ आई एम कमिंग टू द पॉइंट कि व्हेन द बिल इज बीन डिसऑनर, बिल क्या हो गया है डिसऑनर, मतलब मालूम है क्या सर, क्या कर रहे हो ड्रॉवर ड्रॉवी, इसने इसको गुड्स बेचा, इसने बोला टू मंथ्स का पेमेंट दे दूंगा, ये बंदा पेमेंट दे ही नहीं रहा, पेमेंट दो महीने का मैं दिया है, तो बिल इज वॉट डिसऑनर, बिल इज डिसऑनर, ये छोड़ देगा क्या,
ना, बोलेगा भाई कुछ ना कुछ तो करूंगा। तो बंदे ने पता है क्या किया, इसको जाके कोर्ट में लिख के आ गया, नोटिंग करवा दिया कोर्ट में कि बंदा मुझे पेमेंट नहीं दे रहा। फिर कोर्ट क्या करेगा, उसको नोटिस भेजेगा क्या कि पेमेंट दे दो तुम्हारा लाइसेंस ऐसे ले लेंगे, एक्शन लेंगे तुम्हारे खिलाफ। समझा? तो ये बंदा है ना, ये बंदा इसके लिए खर्चा करता है। किसका खर्चा करता है? नोटिंग कराने का। उसको हम लोग क्या बोलते हैं सर? नोटिंग चार्जेस। अभी अंडरस्टैंड थिंग्स वेरी प्रॉपरली। तो ये बंदा है ना, इसके पास है ना बिल का अमाउंट तो लेगा ही लेगा, प्लस दिस फेलो पर्सन विल कलेक्ट नोटिंग चार्जेस का अमाउंट भी। समझा? पक्का? टू गुड। चार चीज यहां पर याद रखना है आपको। एक तो डिसऑनर होगा इसमें एंट्रीज के अंदर। एक बात बताओ मुझे, दिस फेलो पर्सन इसके पास से पैसा लेना है इसको, ये पैसा दे रहा है नहीं, तो ये पर्सन है ना इसको फिर से डेबिट कर देगा, ले रहा है ना इसके पास से, ही अगेन बिकम द डेटर डेबिट। तो फोर केसेस के अंदर है ना, फोर चारों चार केस में एक चीज कॉमन है, ड्रॉ योर अकाउंट डेबिट, ड्रॉ योर अकाउंट डेबिट, ड्रॉ योर अकाउंट डेबिट, ड्रॉ योर अकाउंट डेबिट, चारों चार केस में एक चीज कॉमन है, क्या? ड्रॉ योर अकाउंट डेबिट, ड्रॉ योर अकाउंट डेबिट, ड्रॉ योर अकाउंट डेबिट, ड्रॉ योर अकाउंट डेबिट। अगर रिटेन रहा तो बिल रिसीवेबल। हां, और बाद में क्या मालूम है, ये तो मैं आपको बोलता ना कि बिल का अमाउंट भी कलेक्ट करेगा प्लस नोट। वंडरफुल। तो यहाँ पे है ना, बिल का अमाउंट तो यहाँ पे आएगा और जो नोटिंग चार्ज में पैसा पे करेगा ना उसके लिए क्या लिखेंगे, टू कैश एंड बैंक अकाउंट, दिस इज द नोटिंग चार्ज अमाउंट, दिस इज द बिल अमाउंट, एंड टोटल अमाउंट भी रिकवर फ्रॉम ड्रॉबी। हाँ, पक्का? टू गुड। तो चारों चार केस में ड्रॉबी अकाउंट डेबिट टू बिल रिसीवेबल अकाउंट इन द फर्स्ट केस, ड्रॉबी अकाउंट डेबिट डिस्काउंटिंग में टू कैश बैंक, ड्रॉबी अकाउंट डेबिट एंडोर्सी में तो टू एंडोर्सी अकाउंट, ड्रॉबी अकाउंट डेबिट बिल सेंट्रल कलेक्शन टू बिल सेंट्रल कलेक्शन। एकदम सिंपल यार। यहाँ पे एक चीज कॉमन था, क्या था मालूम है? टू बिल रिसीवेबल। यहाँ पे एक चीज कॉमन है, क्या मालूम है? ड्रॉबी अकाउंट डेबिट। पक्का? टू गुड। अब ये पैसा नहीं दे रहा है ना, ये ड्रॉबी पैसा नहीं दे रहा है ना, उसको बोला भाई तेरे को है ना नोटिस वोटिस आएगा, नोटिस आ गया, वो डर गया, बोला पैसा भी देना पड़ेगा, लीगल हो गया ये चीज। तो अभी यहाँ पे क्या हो रहा है मालूम है? यहाँ पे लीगल हुआ ना तो डर गया, बोला भाई तुमको पेमेंट देना पड़ेगा। तो बंदा क्या करता है मालूम है कि भाई तुम्हें को काम करना, तुम्हें को और 2 महीने का यू गिव मी अ ड्यूरेशन, मैं 2 महीने पूरा पेमेंट कर देता हूँ। ठीक है ना, एग्जांपल 10,000 देने का था, 10,000 वो बोलते कि काम करना 2 महीने के बाद पेमेंट तेरे को देता हूँ, आज तू 2,000 ले जा, नेक्स्ट टाइम 8,000 तेरे को 2 महीने का दे दूंगा। अपन क्या करेंगे मालूम है? वो 8,000 के ऊपर इंटरेस्ट चार्ज करेंगे, यूज कर रहा है अपने पैसा, इंटरेस्ट चार्ज करेंगे, इंटरेस्ट आ गया। सर आप पैसे दे रहे 2,000 रुपया, 2,000 पार्ट पेमेंट, पार्ट में पेमेंट करना मेरे को 2,000 यहाँ पे, और 8,000 का पता क्या कर रहे हैं वो, अंदर बिल ड्रॉ कर रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे चार चीज आएगी, बी डिसऑनर, आई इंटरेस्ट, पी पार्ट पेमेंट, ए अंदर बिल। तो यहाँ पे आपको याद क्या रखना मालूम है? डी आई पी ए, आपके पास 4 फिंगर्स है, करो ऐसा सब लोग, आपको भी करें। आप बेटे डॉक्टर ने ना बोले कर, अभी आप लोग भी करेंगे वहां पे मेरे साथ में, ऐसा 4 फिंगर्स है ना, दो डिवाइड कर दो इसको, ऐसा है ना डिवाइड कर दो, यहाँ पे बोलो डी आई डेबिट पी ए क्रेडिट, डी आई डेबिट पी ए क्रेडिट, हैव अ लुक, डी आई में ड्रॉ भी अकाउंट डेबिट हो रहा है, पी ए में ड्रॉ भी अकाउंट क्रेडिट हो रहा है। अभी इंटरेस्ट, इसके लिए इनकम है ना, तो ड्रॉबी अकाउंट डेबिट इंटरेस्ट अकाउंट, इनकम हो गया इसका और पहले कर ले ड्रॉबी से। पार्ट पेमेंट, कौन पैसे दे रहा है देखो भाई, ड्रॉबी अकाउंट से गिवर, क्रेडिट द गिवर, और पैसा आ रहा है ना, कम्स इन डेबिट। अनदर बिल, सर बिल ड्रॉ किया, सर बिल ड्रॉइंग का एंट्री तो मेरे को मालूम है ना, ये रहा वही यहाँ पे लिखा है मैंने, बिल रिसीवेबल टू ड्रॉबी अकाउंट, यहाँ पे बिल रिसीवेबल ड्रॉबी अकाउंट, आगे कैटिंग है पक्का। फोर DI debit, PA credit, DI debit, PA credit, DI debit, PA credit, DI में draw भी debit, PA में draw भी credit, बिन दास दिख देने का, टेंशन नहीं लेगा, draw भी, retained हुआ तो bill receivable, discount रहा तो to cash bank, endorse रहा तो to endorse your account, bill sent for collection रहा तो to bill sent for collection, done boss, I sir interest, sir draw भी account debit हो रहा है, DI, I मतलब interest, draw भी account debit, आई से क्या आता है, इंटरेस्ट टू इंटरेस्ट अकाउंट, पार्ट पेमेंट टू ड्रॉ भी पार्ट पेमेंट मतलब पैसा पैसा अकाउंट डेबिट टू कैश टू ड्रॉ भी अकाउंट, अनदर बिल बिल से बिल रिसीवेबल अकाउंट डेबिट टू ड्रॉ भी अकाउंट,
आगे कैटेगरी पक्का। एंड इसका ऑपोजिट एंट्रीज यहाँ पे आएगा, ड्रॉवर पर डेबिट ना, यहाँ पे ड्रॉवर अकाउंट रेट आएगा, इसको पैसा देना है मेरे को। और इसके लिए बिल्स रिसीवेबल था ना, यहाँ पे बिल्स केबल आ गए, डिसऑर्डर होगा पक्का। इसके लिए इनकम टू इंटरेस्ट, इसके लिए एक्सपेंस, इसके पास पैसा आ रहा है सौ, इसके पास पैसा जा रहा है। तो बेसिकली व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू नो, बाय हार्ट ओनली द बुक्स ऑफ ड्रॉवर। एंड जब ड्रॉइस का ड्रॉविंग एंट्री पूछा ना, आप उसका रिवर्स कर देने का, आप उसका रिवर्स कर देंगे। यहाँ पे क्या था, ड्रॉवर टू बिल्स पेबल, ड्रॉवर टू बिल्स पेबल, आर वी गेटिंग इट बॉस टू, क्या करेंगे आप अभी, आप पॉज करेंगे, इसको कॉपी कर लेंगे एक साथ में, ठीक है, एंड बाय हार्ट करेंगे उसको। देर आर अ कपल ऑफ मोर क्वेश्चंस, देर आर कपल ऑफ मोर एंट्रीज विच इज देयर, आई गेस आई विल बी रिकॉर्डिंग इट, आई डोंट हैव द स्पेस राइट नाउ, आई विल रिकॉर्ड इन द नेक्स्ट सेशन। So till then, by heart these entries, right? And hope to see you soon. Okay? Bye-bye.